गाइस ये है अपनी बाइक। पानी बढ़ जाता है इसमें, इसलिए मैं इसके ऊपर ये लिफाफा रख देता हूँ। देखो काफ़ी गंदी हो गई है बाइक। अब जाना मेरा छोटी सी एक राइड करनी है, थोड़ा काम है मेरे को। तेल पता नहीं कौन ऑन कर देता है यार। बाय गाइस, ये रनिंग में मेरी बाइक नहीं रहती है, इसलिए मैं इसको चौक में रख देता हूँ गाइस। गाइस एक आवाज़ आती है इसके इंजन में, अब मेरे को समझ नहीं आ रही है गाइस ये किसकी आवाज़ है गाइस।